हेलो एंड वेलकम एवरीवन। तो स्वागत है आपके सीएसए वाला के ऑनलाइन लर्निंग प्लेटफॉर्म पर। आशा करता हूं कि आप लोग स्वस्थ और मस्त होंगे। देखिए, हमने आपको जो एनिमल्स वेंडी की हमारी सीरीज चल रही थी उनमें हमने आपको बेसिक पूरा कंप्लीट किया। उसके बाद हमने ब्रीड पर बात की थी। मिक्स ब्रीड पर हमने जो काऊ की मिक्स ब्रीड पर पूरी हमने आपको जितनी भी थी उस हमने कवर करवाई। उसके बाद हमने डुअल पर्पल की जितनी ब्रीड थी 4-5 वो हमने पूरा कवर किया। एक एक वीडियो आपको एक एक ब्रीड पर अलग अलग से वीडियो दे रहे हैं। उसके बाद हमने ड्रॉ ऑफ ब्रीड जो हमारी भारवाही नस्लें हैं उन पर भी आपको 2-3 वीडियो हमने प्रोवाइड करवाए हैं। उसके बाद हमने बात की थी एक्सोटिक ब्रीड की अर्थात विदेशी नस्लों की हमने बात की थी। उसी विदेशी नस्लों में हमने आपको 2 नस्लों को अच्छे से डिटेल के रूप में बताया। जर्सी के बारे में बताया, उसके बाद होलिस्टीन फ्रीजियन के बारे में आपको डिटेल में बताया। इसके बाद अब जो कुछ छोटी छोटी नस्लें हैं जिनके बारे में इतना इंपॉर्टेंट पॉइंट नहीं है, कभी ज़्यादा नहीं पूछता है, उनके विषय में आज हम बात करेंगे। उनके नाम कौन कौन से हैं, कौन कौन सी विदेशी नस्लें हैं और उनके आज हम जन्म स्थान की बात करेंगे। और उनमें से कोई जो इंपॉर्टेंट उनका करेक्टर होगा ना उसकी भी बात करेंगे। तो आज के टॉपिक की शुरुआत करते हैं। आज का जो टॉपिक वही हमारी विदेशी नस्लों पर ही है। सबसे पहले जो हमने है ब्राउन स्विस। ठीक है, ब्राउन स्विस जो है बहुत इंपॉर्टेंट विदेशी नस्ल है, इसको आप याद रखिएगा। ये कहाँ की है भैया? स्विट्जरलैंड की है। ठीक है, ब्राउन स्विस याद देखिए। सबसे पहले आप उनका नाम ये जरूर याद रखिएगा। एक मैं आपको जितने भी ब्रीड का हूँ ना, जब आपको मैं देखिए अभी गाय की पढ़ा रहा हूँ, अभी भैंस की पढ़ाऊंगा, बकरी की पढ़ाऊंगा, भेड़ की पढ़ाऊंगा। भेड़ की पढ़ाने के बाद मैं आपको मुर्गी की तरफ ले जाऊंगा, मुर्गी की ब्रीड की बात करेंगे। तो अभी इनके आपको नाम याद रखने की, यही तो नाम में सबसे बड़ी प्रॉब्लम है आपको मिल्ट में याद रखिए कि मिल्ट कौन कौन सी हैं, डुअल पर्पज की कौन सी है, और ड्रॉप ब्रीड भारवाही नस्ल कौन कौन सी, एक्सोटिक ब्रीड कौन सी हैं। इनमें से आपको एक दो क्वेश्चन तो यहीं से बनते, खाली पूछ ही लेता है कि विदेशी नस्ल कौन सी है, भारतीय नस्ल कौन सी है, मिक्स ब्रीड की कौन सी है। तो आपको याद ही रखना है कि सबसे पहले ब्राउन स्विस कैसी है, विदेशी नस्ल है। सबसे पहले यही पॉइंट याद रखिए। उसके बाद कहाँ की है? तो स्विट्जरलैंड की है। ठीक है, आयरशायर कहाँ की है? तो भैया स्कॉटलैंड की है, ये याद रखिए। और इसका एक इंपॉर्टेंट पॉइंट है जो भैया बहुत पूछता है, चाहे यूपी कैडेट हो, चाहे यूटी हो, चाहे आईसीआर हो, चाहे नाबार्ड हो, चाहे एबो हो, चाहे जीटीए हो, चाहे टेट हो, कोई भी एग्रीकल्चर संबंधित एग्जाम है, ये पॉइंट जरूर पूछे। तो कैसा है? ब्यूटीफुल ब्रीड है जी, बढ़िया सुंदर नस्ल है वो। आया शायर अगर बात करें कि गाय में से सबसे सुंदर नस्ल कौन सी है, तो गाय की सबसे सुंदर नस्ल जो है वो आपको आया शायर है। ठीक है, देखिए क्या है, सुंदर देखने में क्या है, थोड़ी चित्ती चित्तीदार होती हैं, इसलिए देखने में मिलेगी। ठीक है, साइड में मैं पिक्चर आपको दिख भी रही होगी कितनी सुंदर है। मैंने आया शायर की फोटो भी लगा दी है साइड में, तो आपको दिख रही होगी कि कितनी सुंदर नस्ल है। ठीक है, इसके बाद बात करेंगे रेडेन की। तो रेडेन की बात करें तो इसका जो है वो डेनमार्क होता है। कहाँ की है? डेनमार्क इसका जन्म स्थान है। इसके बाद बात करेंगे शॉर्ट हॉर्न की। शॉर्ट हॉर्न कहाँ की है? ये आपके इंग्लैंड की है। इसके बाद गर्नसी की बात करें तो आइसलैंड ऑफ गर्नसी जो फ्रांस में पड़ता है। ठीक है, तो हमने बात की विदेशी नस्लों में से। पहले हमने ब्राउन स्विस के बारे में बात की। ब्राउन स्विस के बाद स्विट्जरलैंड कहाँ की, ब्राउन स्विस कहाँ की है? स्विट्जरलैंड की है। और आया शायर कहाँ की है? तो भैया शायर कहाँ की? स्कॉटलैंड की है। स्कॉटलैंड में हमने आपको इसमें बताया इंपॉर्टेंट पॉइंट कि ब्यूटीफुल ब्रीड है, था सुंदर नस्ल है जी, सुंदर, बहुत ही सुंदर है। इसको जो है ना जिस प्रकार से मान लीजिए हमारे में होता है ना कि ब्यूटीफुल मतलब उस टाइम में कोई अवार्ड दिए जाते हैं, तो उस प्रकार से इसको जो है ना बेस्ट सुंदर ब्रीड का अवार्ड मिल चुका है। सबसे सुंदर नस्ल जो पूरे विश्व में है वो कौन सी है? तो आयरशायर है। ठीक है, रेडेन की हमने बात की, कहाँ की? डेनमार्क की है। शॉर्ट हॉर्न इंग्लैंड की है। गर्नसी आपकी आइसलैंड ऑफ गर्नसी की है। ये कहाँ पड़ता है? तो फ्रांस में पड़ता है। ठीक है, तो आज से हमारी जो एक्सोटिक ब्रीड था विदेशी नस्लों पर है वो हम यहीं पे खत्म करते हैं, समाप्त करते हैं। इसके बाद जो अगले दिन जो वीडियो आएगा वो आपको हाइब्रिड ब्रीड पर मिलेगा। ठीक है, तो आशा करता हूं तो आज का ये आपको टॉपिक अच्छा लगा होगा। इस टॉपिक को आप अपने दोस्तों में ज़्यादा शेयर करेंगे और हमें कमेंट कर जरूर बताएंगे। पहली बात तो देखिए, आप वीडियो देख कीजिए, पूरा वीडियो पूरा देखे कीजिए, सबसे बड़ी बात। ठीक है, क्योंकि एक छोटे छोटे टॉपिक में पहली बात तो ज़्यादा लंबा वीडियो नहीं बनाते, हम छोटे छोटे बनाते हैं जिससे आप वीडियो को पूरा अच्छे से देख पाए। तो वीडियो को पूरा देखा कीजिए और इसके बाद अगर आपको अच्छा लगता है तो वीडियो को लाइक कर दिया करिए और अपने दोस्तों को इसको ज़्यादा शेयर कर दिया करिए। और आपको वीडियो कैसा लगता है, ठीक है, हमें कमेंट कर जरूर बता दिया करिए। ठीक है, तो फिर मिलते हैं किसी एनिमल्स वेंडी की अच्छी टॉपिक के साथ। तब तक के लिए थैंक यू, धन्यवाद, जय हिंद।